हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल ग्राउथ। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आप सभी को नए साल की मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। और नया साल आप सबके लिए ढेरों खुशियां लेकर के आए। इसी मंगल कामना के साथ करते हैं वीडियो की शुरुआत। तो ये देखिए, जो टीवी आप देख रहे हैं इसमें पिक्चर आ रही है और आवाज़ नहीं आ रही। वॉल्यूम बढ़ाने के बाद भी आवाज़ नहीं आ रही। और सेटअप बॉक्स से वॉल्यूम बढ़ाते हैं, उसके बाद भी आवाज़ इसमें नहीं आ रही है। तो दोस्तों, इसको कैसे रिपेयर करना है सब कुछ इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा, तो वीडियो को पूरा देखना। तो ये बोर्ड इसका आप देख सकते हैं, ऑडियो वीडियो का कनेक्शन भी इसमें लगे हुए हैं और स्पीकर लगा हुआ है। स्पीकर भी सही है, इसके बाद भी आवाज़ नहीं आ रही। तो इसको कैसे रिपेयर करना है, तो इसमें कौन सी आईसी लगी है आप देख सकते हैं। ये ऑडियो आईसी लगी है TDA 7297। तो सबसे पहले हम इसके वोल्टेज चेक करके देखते हैं और इसमें आने वाले फॉल्ट के बारे में आपको मैं बताऊंगा। तो इसकी ऑडियो आईसी की वोल्टेज हम यहाँ पे चेक करेंगे, क्योंकि और सभी वोल्टेज सही आ रहे हैं। तो ये इसकी फर्स्ट और सेकंड नंबर पिन जिस पे स्पीकर आउटपुट होता है। तो इस आईसी की फर्स्ट और सेकंड नंबर पिन आउटपुट के लिए है। 14 और 15 नंबर की पिन इसकी आउटपुट पिन होती है। ये TDA 7297। और ये आईसी चेंज करने के बाद भी अगर आवाज़ नहीं आ रही तो क्या करना होगा, तो इस आईसी की 6 नंबर पिन म्यूट के लिए होती है, ये ट्रांजिस्टर यहाँ पे लगा हुआ है। और 7 नंबर पिन इसकी स्टैंड बाई होती है। इन पर अगर वोल्टेज नहीं आएंगे तो आवाज़ भी नहीं आएगी। 14 नंबर पिन और 15 नंबर इसकी आउटपुट पिन है। 1 नंबर और 2 नंबर भी आउटपुट पिन है, क्योंकि स्टीरियो आईसी है ये। तो यहाँ पर तो वोल्टेज आ रहे हैं, स्टैंड बाई से वोल्टेज नहीं आते तो आवाज़ नहीं आती है। तो यहाँ से ये जो लाइन आ रही है, ये लाइन नीचे आ रही है जहाँ पर स्पीकर के कनेक्शन हम करते हैं। तो यहाँ पर डायोड लगे हुए हैं, इन डायोड को चेक करना ज़रूरी है। और जो म्यूट वाला ट्रांजिस्टर है, NPN ट्रांजिस्टर होता है, उस ट्रांजिस्टर को भी चेक करना ज़रूरी होता है, क्योंकि ट्रांजिस्टर ख़राब हो जाता है ये तो भी आवाज़ नहीं आती है। यहाँ पे एक ट्रांजिस्टर लगा रहता है, तो इस ट्रांजिस्टर को चेक करना ज़रूरी है, या इस ट्रांजिस्टर को हमें निकाल देना होता है, तब भी आवाज़ आ जाती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्रांजिस्टर सही है। और जो ये डायोड लगे हैं यहाँ पे, जीना डायोड लगे हैं 3-4, तो इन डायोड को चेक करना है। तो देखिए, यहाँ पे डायोड ख़राब है और 2 डायोड सही है। तो इन दोनों डायोड की वजह से ये आवाज़ नहीं आ रही। ये देख सकते हैं 4 डायोड लगे हैं यहाँ पे। तो चारों डायोड में से कोई सा भी एक डायोड अगर ख़राब होगा तो आउटपुट में आवाज़ नहीं आएगी। तो इसमें 2 डायोड ख़राब है, 4 डायोड लगे हैं, क्योंकि लेफ़्ट चैनल और राइट चैनल के लिए अलग अलग से 2 डायोड लगे हैं। तो इन डायोड को हमें चेक करना ज़रूरी है। और सनसुई, वीडियोकॉन, LG के जो बोर्ड आते हैं उनमें इसी आईसी का यूज किया जाता है। तो यहाँ पे कोल्ड टेस्ट करके देख लेते हैं। तो देखिए, ये डायोड ख़राब है, जीनर डायोड।
तो इन डायोड को हमें निकाल देना है, या चेंज कर देंगे तो भी आवाज़ आ जाएगी, या सर्किट से बाहर निकाल देंगे डायोड को तो भी आवाज़ आने लगती है। तो दोस्तों मैंने ये निकाल दिया है। इसके बाद हम फिर से एक बार चेक करके देख लेते हैं। ये हमारा टीवी ऑन हो गया है। AV पे करते हैं तो देखिए आवाज़ आने लगी है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, और जो चैनल पर नया है हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना।